भाई और बहनों, स्वागत है तुम लोगों का एक नई वीडियो के अंदर। और आज की इस वीडियो में हम कोई गेम नहीं खेलने वाले हैं, हम अनबॉक्स करेंगे एक पार्सल को जो कि आया है, जो कि मैंने मंगवाया है, ना कि आया है जानफिट से। एंड अगर तुम लोगों को इसका नाम नहीं पता तो ये वही वेबसाइट है जिसका प्रमोशन हमारे व्यूक्सेन से करते हैं। एंड अगर तुम लोग चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। आगे एक चैलेंज भी है तो वीडियो को एंड तक देखना। एंड चलो करते हैं इसे अनबॉक्स और देखते हैं क्या ये टी शर्ट हमारे ऊपर अच्छी लगती भी है या नहीं। तो इट्स अनबॉक्सिंग टाइम। इस पैकेट पर टैगलाइन लिखी है ना, वो भी बहुत अच्छी लिखी है। पढ़ाता हूँ तुम्हें क्या लिखी है। ये रही हमारी टी शर्ट, दिखाता हूँ क्या है, कौन सी मंगवाई है। सबसे पहले टैगलाइन पढ़ो तुम, दिखाता हूँ। एड्रेस छुपा लेता हूँ पहले। This bag has a more style than your ex. वाओ, क्या यार, क्या टैगलाइन ढूंढ के निकाली है भाई, एकदम यूनिक। लेकिन इस पे मेरे को कोई असर नहीं पड़ता क्योंकि मेरी एक्स ही नहीं है। एंड ये हमारी टी शर्ट जो हमने मंगवाई है। तुम अपीयरेंस देख के समझ ही गए होगे यार किसकी मंगवाई है हमने। इट्स नन अदर देन डैनियल पार्क भाई। तो अनबॉक्स करते हैं ऐसे टी शर्ट को, देखते हैं पहन के कैसी लगती है कैसी नहीं। दिस इज द टी शर्ट गाइस। क्या लग रही है भाई देखने में। बड़ा तो नहीं मंगवा लिया मैंने, एक्सेल मंगवाया था। क्या गोटेड लाइन है भाई। सेंसे को भी गोट लगी थी, हमें भी गोटेड लग रही है। दिस टाइम आई विल फाइट इवन इफ आई लूज। भाई क्या टी शर्ट है, मैं पहन के दिखाता हूँ इसे एंड फिर बात करते हैं आगे। तो भाई लोग ऐसी लग रही है टी शर्ट मेरे ऊपर। एंड तुम लोग बताना कमेंट में कैसी लग रही है कैसी नहीं। एंड रही बात चैलेंज की, तो भाई चैलेंज ये है, अगर इस वीडियो पे व्यूक्सेंस ने कमेंट कर दिया तो ये टी शर्ट पहन के मैं जिम में 100 पुशअप मारूंगा। इट्स माय प्रॉमिस। सो या शेयर कर दो इस वीडियो को अपने ग्रुप और अपने फ्रेंड्स के साथ एंड इवन व्यूक्सेंस के साथ भी। अगर उन्होंने देखी, इस पे कमेंट किया, देन मैं चैलेंज करूंगा जो कि है 100 पुशअप्स का। या दैट्स इट फॉर द वीडियो गाइस। और ये भी पुशअप मारेगी।